तुलसीदास जी की दीनता और राम भक्तिमयी कविता की महिमा। जानी कृपा कर किम का मोह, सब मिली करहूं छाड़ी छल छोहू। निज बुद्धि बल भरोस मोही नहीं, ताते बिने करूं सब पाही। 2 भावार्थ। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूं। 2 करन चहूं रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा। सूझ न एको अनरोपा, मन मति रंग मनोरथ राव। 3 भावार्थ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूं, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंकुच लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। 3 मति अति नीच ऊंची रुचि आछी, चहिया अमा जग जुरी न छाछी। छमिही सज्जन मोरी ढिठाए, सुने ही बाल बचन मन लाए। 4 भावार्थ। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। 4 जो बालक कह तो तरी बाता, सुनही मुदित मन पितु अरु माता। हंसे ही कूर कुटिल को बिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। 5 भावार्थ। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। 5 निज कबित के ही लाग न नीका, सरस हो अथवा अति फीका। जे पर भानिति सुनत हर्षहि, ते बर पुरुष बहुत जग नहीं। 6 भावार्थ। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। 6 जग बहु नर सर सरी संभाए, जे निज बारी बढ़ी जल पाए। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देखी पूर्व विधु बारी जोई। 7 भावार्थ। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। 7 दोहा। भाग छोट अभिलाषु बल करूं एक विश्वास, पही सुख सुनी सुजन सब खल करी ही उपहास। 8 भावार्थ। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। 8 चौपाई। कल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंसी बग दादुर चाक कही, हंसी मलिन खल बिमल बत कही। 1 भावार्थ। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोय तो कठोर ही कहा करते हैं। जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। 1 कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन कह सुखद हास रस हो। भाषा भानिति भोरी मति मोरी, हंसिबे जो हंसे नहीं खोरी। 2 भावार्थ। जो न तो कविता के रसिक हैं और न जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्यरस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। 2 प्रभु पद प्रीति न सामुझी नीकी, तिन्ही कथा सुनी लागी ही फीकी। हरि हर पद रति मति न कुतर की, तिन कह मधुर कथा रघुबर की। 3 भावार्थ। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्रीहर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरिहर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। 3 राम भगति भूषित जिय जानी, सुने ही सुजन सराही सुबानी।
कभी न हो नहीं बचन प्रवीण, सकल कला सब विद्याहीन। 4 भावार्थ, सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ, न वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। 4 आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। 5 भावार्थ, नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। 5 कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूं लिखी कागज कोराए। 6 भावार्थ, इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शब्दपूर्वक सत्य सत्य कहता हूं। 6 दोहा, भानिति मोरी सब गुण रहित विश्व विदित गुणे, सो विचारी सुने ही सुमति जिनके विमल विवेक। 9 भावार्थ, मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। 9 चौपाई, ऐही मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा, मंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जेहि जपत पुरारी। 1 भावार्थ, इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। 1 भानिति विचित्र सुब्बीकृत जो, राम नाम बिनु सोह न सो, विधु बदनी सब भांति संवारी, सोह न बसन बिना बरनारी। 2 भावार्थ, जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। 2 सब गुण रहित कुब्बीकृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी, सादर कहेहि सुनहि बुद्धताहि, मधुकर सरिस संत गुणग्राही। 3 भावार्थ, इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। 3 जद्यपि कवित रस एकौ नहीं, राम प्रताप प्रगट एहि माही, सोई भरोस मोरे मनावा, तेहि न सुसंग बड़प्पनु पावा। 4 भावार्थ, यद्यपि मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले संत से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। 4 धूमो तजई सहज करुआए, अगर प्रसन्न सुगंध बसाए, भानिति भदेश वस्तु भली बरमी, राम कथा जग मंगल करनी। 5 भावार्थ, धुआं भी अगर के संत से सुगंधित होकर अपने स्वाभाविक करुवेपन को छोड़ देता है। मेरी कविता अवश्य भद्दी है, परंतु इसमें जगत का कल्याण करने वाली रामकथा रूपी उत्तम वस्तु का वर्णन किया गया है, इससे यह भी अच्छी ही समझी जाएगी। 5 छंद, मंगल करनी कलिमल हरनी तुलसी कथा रघुनाथ की, गति कूर कविता सरित की जो सरित पावन पात की, प्रभु सुजस संगति भानिति भली होई ही सुजन मन भावनी, भवन भूति मसान की सुमिरत सुहावनी पावनी। भावार्थ, तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री रघुनाथ जी की कथा कल्याण करने वाली और कलियुग के पापों को हरने वाली है। मेरी इस भद्दी कविता रूपी नदी की चाल पवित्र जल वाली नदी गंगा जी की चाल की भांति टेढ़ी है। प्रभु श्री रघुनाथ जी के सुंदर यश के संग से यह कविता सुंदर तथा सज्जनों के मन को भाने वाली हो जाएगी। शमशान की अपवित्र राख भी श्री महादेव जी के अन्न के संग से सुहावनी लगती है और स्मरण करते ही पवित्र करने वाली होती है। दोहा, प्रिय लागे ही अति सबही मम भानिति राम जस संग, दारू विचारू की करी को बंदिया मलय प्रसन्न। 10 का भावार्थ, श्री राम जी के यश के संग से मेरी कविता सभी को अत्यंत प्रिय लगेगी। जैसे मलय पर्वत के संग से काष्ठ मात्र चंदन बनकर वंदनीय हो जाता है, फिर क्या कोई काठ की तुच्छता का विचार करता है। 10 का
श्याम सुरभि पै बिसद अति गुणत करही सब पान। गिरा ग्राम्य सिय राम जस गावही सुनही सुजान। 10 ख भावार्थ, श्यामा गोकाली होने पर भी उसका दूध उज्ज्वल और बहुत गुणकारी होता है, यही समझकर सब लोग उसे पीते हैं। इसी तरह गंवारू भाषा में होने पर भी श्री सीताराम जी के यश को बुद्धिमान लोग बड़े चाव से गाते और सुनते हैं। 10 जो तमने अमारो वीडियो पसंद आयो हो तो वीडियो शेयर करें, लाइक करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।